हाउ टू फिक्स Redmi Note 10 Pro नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको नोटिफिकेशन साउंड पे प्रॉब्लम है तो पहले आपको साउंड पे काम करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन साउंड का इश्यू हो रहा है वो आप यहाँ पर फिक्स कर पाओगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को देर ना करते हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले हमें जाना है सेटिंग के तरफ। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों हमें साउंड एंड वाइब्रेशन पर जाना है और उसके बाद यहाँ पे अपना जो सेटिंग आपको दिखाई दे रहा है कॉल रिमाइंडर एंड नोटिफिकेशन, तो उसको जाके आप इंक्रीज़ कर दीजिए, वॉल्यूम इंक्रीज़ कीजिए। ठीक है, आपके नोटिफिकेशंस का। और उसके बाद साइलेंट एंड डीएनडी सर्विस पर जाइए, रेगुलर मोड को ऑन कर दीजिए। रेगुलर मोड ऑन करने के बाद नोटिफिकेशन पर जाइए। उसके बाद ऑल रिंगटोन्स पर जाके कोई भी एक रिंगटोन सेलेक्ट कर लीजिए। नोटिफिकेशन टोन एक सेलेक्ट होना ही चाहिए, तो आपको नोटिफिकेशन साउंड सुनाई देगा। ठीक है, तो ये काम कर लीजिए आप यहाँ से। तो उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस मान लीजिए कोई एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रहा है, तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना है ऐप्स पर। ठीक है, कोई ऐप का अगर नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रहा है तो आपको जाना है ऐप्स पर और मैनेज ऐप पर जाना है। और उसके बाद दोस्तों उस ऐप को ढूंढ के निकाल लेना है। ठीक है, कौन सा ऐप है, मान लीजिए व्हाट्सएप का हो रहा है तो व्हाट्सएप को ऑन कीजिए। और उसके बाद यहाँ पे नोटिफिकेशंस का जो ऑप्शन है उसमें जाइए। नोटिफिकेशन पर जाने के बाद ये बटन को ऑफ करके ऑन कर दे। उसके बाद आपको पूरा नोटिफिकेशन सेटिंग ऑन करना होगा। पूरा सेटिंग्स जो दिखाई दे रहा है आपको, अलाउ साउंड वगैरह, ये सब इनेबल कर दीजिए। उसके बाद मान लीजिए मैसेज पे आपको नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रहा है तो मैसेज पर जाइए, शो नोटिफिकेशन को एक बार बंद करके ऑन कर दीजिए, इंपॉर्टेंस को हाई पे सेलेक्ट कीजिए, जाके साउंड सेलेक्ट कीजिए। ठीक है, तो साउंड यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। साउंड वगैरह सेलेक्ट करने के बाद आपका नोटिफिकेशन साउंड आपको दोबारा वापस से मिल जाएगा। इस तरीके से आपको सेट करना है। लास्ट में मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लें ताकि आपका सेटिंग कंप्लीट हो जाए यहाँ पर। तो इस तरीके से आप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों अगर आपने मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट नहीं कर रखा है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर आप अपडेट जरूर से कर लेना। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करोगे तो इस तरह का इश्यू बार बार नहीं होगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।